आपने इंडिया में जान पे खेलते हुए ट्रेन का सफर करते हुए इन लोगों को तो देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं थाईलैंड में सब्जी मंडी का एक ऐसा मार्केट है जिसके बीचों बीच से ट्रेन गुजरती है। दरअसल मेकलांग ट्रेन मार्केट अपने अजीबोगरीब सब्जी मंडी के लिए पूरी दुनिया में फेमस है, जिसमें ट्रेन ट्रैक के दोनों तरफ दुकानें लगी हुई है, जिससे जब यहाँ से ट्रेन गुजरती है तब दुकानें हटा दी जाती है और ट्रेन गुजरने के बाद फिर से दुकानें तुरंत लगा दी जाती है। और इस मार्केट में ग्राहकों से ज्यादा टूरिस्ट इस मार्केट को देखने आते हैं, लेकिन ऐसे स्टंट सिर्फ इंडिया के लोग ही कर सकते हैं।